आर्मी का लड़का आरव रोज समुद्र किनारे जल परी की बच्ची मीरा के साथ खेला करता था। एक दिन मीरा की माँ उसे आवाज लगाती है और दोनों समुद्र में उतर जाती हैं। कुछ दिनों बाद आरव लौटता है तो देखता है पूरा समुद्र सूख चुका है और मीरा तड़प रही है। आरव मिट्टी से एक हवाई जहाज बनाता है, बादल निम्बस के पास उड़कर जाता है और बारिश की गुहार लगाता है। निम्बस रो पड़ता है, बारिश होती है और मीरा फिर से जीवित हो जाती है।